फ्रीज मिल रही बैणी हिन रिहारियोज जो मैं रिहाबड़े थो जना नि रिहाबड़े फ्रीज मन बैठियोज शर्म न हुनी तेस हैं ये फ्रीज ये भीतर के छती हिन ठंडा मंडा के छ ये भीतर हैं ते पतो छी म के सामान सांडा आरे के हैं कसे बेरियो छु कसे सोनम रियोज हैं ये नाराज होगी यहाँ बैठा है इसको एक पड़ी है धम्मो बड़ी तुम्हारे घर में बल्कि नीचे कदम भी नहीं रखूंगा 2 मंजिले 3 मंजिले में बैठूंगा हैं हमर घर आज 1 मंजिलोले भ्यो तस गर्नु भ्यो पो योले बर आप तब देखो तू समझमती भोर दिन खिन तलेका आलय के नौनु में नूनु मेरा आईडी नहीं बनना मेरा आईडी बना बोल हैं समझ में आ रही तेरे को बात है तू मेरे साथ वोट देने को आएगी हाँ सबसे पहले तू आएगी मेरे साथ